आज प्रबल बर्षिब आज आसंता 3 दिन पर्यंत राज्यर अनेक स्थान में प्रबल वर्षा सह घड़घड़ी नहीं पाणीपाग विभाग सूचना देती। विशेषकर उपकूल जिला समेत दक्षिण दक्षिण उपकूल और पश्चिम उपकूल जिला मानक प्रबल वर्षा देखा मिल एने पाणीपाग विभाग पक्षर 19 जिला येलो वार्निंग जारी करपटे पाणीपाग विभाग डायरेक्टर जनरल एने कि बड़ अपडेट जारी कर तेज आसंता 24 घंटा मध्य किसी जिले में सर्वाधिक वर्षा सहित घड़घड़ी देखा मिल आज संध्या सुधा किसी जिला येलो वार्निंग जारी कर विभाग तेज यही सब जिला मानक घड़घड़ी सह वर्षा किंबा घड़घड़ी सह झड़ तुफान और वज्रपात नहीं सतर्क सूचना जारी होती। तेज यह समय मध्य घर न बाहर पाणीपाग विभाग पक्षर समस्त को परामर्श दि जाए। निश्चय जाणी रखु कौन रही आज पाणीपाग को नहीं नुआ रिपोर्ट ता पूर्व आज आपण अंचल स्थिति कौन रही खरा सहित केते गुळुगुळी अनुभूत होती निश्चय कमेंट में जन दिंतु। यह सब वीडियो भल लगे लाइक कर दे चैनल को सब्सक्राइब कर घंटी बटन को दबाई दिंतु। जितेबाला भी पाणीपाग जनित ताजा अपडेट नहीं आसू आपण सर्वप्रथम देखिपारे। तेज आईएमडी भारतीय पाणीपाग विभाग पक्षर राज्य को मुहाउथिबा घूर्णिबलय प्रभाव में केउ सब जिला को सतर्क कर पाणीपाग विभाग सर्वप्रथम जाणी रखु। तेज आज संध्या सुधा केन्दुझर मयूरभंज ढेंकानाल अनुगुल देवगढ़ सुंदरगढ़ सह गंजाम गजपति और कंधमाल जहाँकि 9 जिला येलो वार्निंग बा हलदिया सतर्क सूचना जारी कर पाणीपाग विभाग। विशेषकर आज संध्या मध्य सब जिला मान प्रबल घड़घड़ी सह झड़ तुफान सह वज्रपात नहीं संभावना कर पाणीपाग विभाग एने समस्त जिलापाल मानक सतर्क सूचना जारी होती स्थिति उपर नजर रखापी। सेपटे आसंता काली किसी जिला को येलो वार्निंग बा हलदिया सतर्क सूचना जारी कर पाणीपाग विभाग। तेज निश्चय जाणी रखु से केउ जिलागुड़िक रही जहाँकि प्रबल वर्षा और वज्रपातर संभावना कर पाणीपाग विभाग। एमध्य किसी स्थान में प्रबल घड़घड़ी सह वर्षा किंबा पवन बेग घंटा प्रति 50 ରୁ 60 बहिबा नहीं पाणीपाग विभाग पक्षर सूचना दि जाएगी। तेज से जिला रही बालेश्वर भद्रक मयूरभंज केन्दुझर जगतसिंहपुर यह पुरी खुर्दा कटक जाजपुर केन्द्रापड़ा यह अनुगुल ढेंकानाल देवगढ़ नयागढ़ बौद्ध सह गंजाम गजपति रायगड़ा और कोरापुट जहाँकि यही सब जिला मानक येलो वार्निंग बा हलदिया सतर्क सूचना जारी होती जहाँकि आसंता 24 घंटा मध्य किंबा आसंता काली संध्या सुधा यही सब जिला मानक प्रबल घड़घड़ी सह वर्षा देखा मिले पाणीपाग विभाग पक्षर सूचना जारी होती। तेज ये आज पाणीपाग को नहीं नुआ रिपोर्ट यही पाणीपाग ताजा अपडेट सर्वप्रथम जानापी चैनल को सब्सक्राइब कर घंटी बटन को दबाई दिंतु। जितेबाला भी पाणीपाग जनित ताजा अपडेट नहीं आसो आपण सर्वप्रथम देखिपारे।